अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पार्ट 1 लंबा होने की वजह से ये दूसरी वीडियो बना रहे हैं, पार्ट 2 बना रहा हूँ। तो इसमें जो है दिखाना आपको बेसिकली ये है कि जो लिंट फ़िल्टर होता है, इसके अंदर एक फ़िल्टर होता है। ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन हो या मैनुअल हो, कोई भी हो, हर एक वॉशिंग मशीन के अंदर कोई ना कोई फ़िल्टर रहता है। तो एक वॉशिंग करने के बाद या 2 वॉशिंग के बाद क्लीनिंग इसकी ज़रूरी होती है। आप ये देखें, जिस बंदे ने भी ये यूज़ की थी तो इसने इसकी क्लीनिंग नहीं की थी, जिसकी वजह से ये इतना गंदा हो गया और इसमें बहुत ज़्यादा मट्टी और डस्ट सब कुछ जमा हो गया। तो क्लीनिंग के लिए जो है कुछ खास चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली जो है कोई लिक्विड वगैरह लेके ब्रश जो है सॉफ्ट ब्रश यूज़ कर लें, तो उसके साथ आप इसको साफ कर सकते हैं। कोशिश करें कि सॉफ्ट ब्रश यूज़ करें, क्योंकि जो फिल्टर का ऊपर वाला कवर है उसमें जो है बहुत ही नरम सी जाली होती है। जब क्लीनिंग हो जाए तो जैसे आपने उसको दोस्तों में किया था, वापस उसको ऐसे ही करके आपस में इकट्ठा जो उसकी तरतीब है प्रॉपर में, उसी हिसाब से उसको वापस बंद करना है। तो आप उसको वापस बंद करके आप वॉशिंग मशीन में जो है उसको जैसे आपने निकाला था वैसे ही वापस भी स्टोर कर दें। तो निकालने के लिए नहायत ही आसान वो तरीके है। इसके ऊपर एक क्लिप सा बना हुआ है, उसी है, तो आप उसको नीचे की तरफ दबाएंगे तो आराम से गिरी निकल जाएगा। और दूसरा ये है इसमें कि जो ये फ़िल्टर के पीछे वाली जगह यहाँ भी थोड़ा बहुत कचरा होता है, तो इसकी भी सफाई जो है वो कोशिश ये करें कर लें। और इनलेट जो है जहाँ से पानी वॉशिंग मशीन में आ रहा होता है, वहाँ भी एक लोहे की जाली होती है, तो उसके लिए भी ज़रूरी है कि उसकी सफाई भी कर लें।